साउंड इफेक्ट, जिससे एक वीडियो बहुत ही ज्यादा एंगेजिंग और इंटरेस्टिंग हो जाती है। आज मैं खुद घर पे ही बहुत ही अलग अलग तरीकों से साउंड इफेक्ट्स बनाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैंने घर पे ही बहुत सारी अलग अलग चीजों से साउंड इफेक्ट्स बनाने का ट्राई करा, जैसे इस पेपर को फाड़ते हुए और इसकी बॉल बनाते हुए। फिर मैंने एक ग्लास लिया और उसके ऊपर चम्मच से मारकर इसकी साउंड रिकॉर्ड करी। फिर मैं घर से बाहर चले गया और भी इंटरेस्टिंग साउंड इफेक्ट ढूंढने के लिए, और यहाँ पर एक लकड़ी को तोड़ने की, इन पत्तों को हिलाने की और दो पत्थरों को आपस में मारने की साउंड इफेक्ट ले ली। फिर थोड़ी सी एडिटिंग के बाद तैयार है हमारा फाइनल प्रोडक्ट।